प्रधाननगर थाने की पुलिस के हाथ लगी एक बड़ी सफलता। ब्राउन शुगर और प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ 2 व्यक्ति गिरफ्तार। प्रधाननगर थाने की पुलिस ने एक अभियान चलाकर ब्राउन शुगर और प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ 2 युवकों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार युवकों के नाम 24 वर्षीय हमीरुल शेख और 20 वर्षीय अविराज कुमार सिंह है। बता दें, हमीरुल मुर्शिदाबाद का और अविराज सिलीगुड़ी के चंपासरी इलाके का निवासी है। मिली जानकारी के अनुसार रविवार को 2 युवक दागापुर चाय बागान इलाके में मजदूर बनकर मादक पदार्थ की बिक्री करने पहुंचे थे, जिसकी भनक प्रधाननगर थाने की सफेद पोशाक की पुलिस को लग गई। खबर मिलते ही पुलिस ने अभियान चलाकर दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया। दोनों युवकों के पास से पुलिस को प्रतिबंधित कफ सिरप और एक पैकेट में 53 ग्राम ब्राउन शुगर बरामद किया गया। दोनों युवकों पर एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया है। आज दोनों युवकों को सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया गया। पचास 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।